पूरी रात रही है बच्चे को मेरे को खांसी, क्योंकि मैंने अब तक इसको ड्रिंक नहीं पिलाया। मैं एक ड्रिंक बनाऊंगी अभी अपने बेटे के लिए, और मैं आप लोगों को भी इसकी रेसिपी दे रही हूँ। खुश खांसी के लिए, बलगम वाली खांसी के लिए, और जिस्मानी जो कमज़ोरी होती है, बॉडी में पेन होता है सर्दियों में बहुत ज़्यादा, और खुसूसन उन लोगों को जिनको ब्लड की कमी हो, ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, ये ड्रिंक ज़रूर बनाएं, बच्चों को पिलाएं। और वो बच्चे जो नहीं पीते कोई ख़ास किस्म के देसी ड्रिंक्स, वो ये ज़रूर शौक से पियेंगे। प्लस इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स ऐसे वाले यूज़ किए हैं जो हर किसी के लिए ख़रीदना अफोर्डेबल है, आसानी से आप ख़रीद सकते हैं। तो चले शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक ताम चीनी की पतीली ली है, लकड़ी की डोई ली है, और मैंने तकरीबन 4 गिलास बनाना है तो 4 गिलास के हिसाब से 14-16 मैंने खजूरें ले ली। खजूरें मेरे पास देसी हैं, और मेरे पास जो गांव में हमारे पाकिस्तानी खजूर है वो है, सिंध की जो होती है। इनकी मैंने गुठली भी निकाल दी और मैंने इसका सिरा भी अलग कर दिया। अब ये खजूरें मेरे पास बिल्कुल सॉफ्ट होके आ गई हैं। दूसरे स्टेप में मैंने क्या किया है कि मैं नॉर्मली घर के अंदर ये मिक्स बना के रखती हूँ। इस मिक्स में मेरे पास 4 मगज़ होते हैं, सफ़ेद तिल होते हैं, मूंगफली होती है, गज्जक होती है, और ये चलते फिरते बच्चों को मैं दे देती हूँ। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो ये नहीं खाते, ड्राई फ्रूट्स ही नहीं खाते, जैसे कि मेरी बड़ी बेटी भी नहीं खाती। तो ऐसे बच्चों के लिए ये ड्रिंक में आप ज़रूर डालिए। ये हमारे पास सस्ते वाले मेवे हैं। देखें, बादाम है, अखरोट है, पिस्ते हैं, काजू है, चिलगोज़े हैं। ये अब एक नॉर्मल पर्सन के लिए अफोर्डेबल नहीं रहे, ठीक है, बहुत सारे लोगों के लिए। लेकिन ये 4 मगज़, ये सफ़ेद तिल, ये मूंगफली, ये इतने सस्ते और इतने इफ़ेक्टिव हैं। सब जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं सब के अंदर फॉस्फोप्रोटीन होता है, जो कि हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है, यानी हमारे दिमाग और जहानत, बच्चों की जहानत बढ़ाने के लिए। जैसे पहले बादाम खिलाए जाते थे ना, तो अगर आप बादाम अफोर्ड नहीं कर सकते तो ये सफ़ेद तिल ज़रूर खिलाइए, 4 मगज़ खिलाइए। सर्दियों में बच्चे बिस्तर गीला कर देते हैं, उनके लिए भी ये बहुत अच्छी है ड्रिंक, क्योंकि इसके अंदर सफ़ेद तिल है, और सफ़ेद तिल ब्लैडर की, मसाने की कमज़ोरी को भी बहुत हद तक कंट्रोल करते हैं। अब ये इसके अंदर मैंने 4 गिलास दूध डाल दिया है। नॉर्मली मैं इसको रात भर रखती हूँ, लेकिन अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि मेरे बेटे को खांसी बहुत है। तो मैं 1 घंटा इस सबको भिगोऊँगी, और उसके बाद इसको दरमियानी आंच पर तकरीबन मैं आधे घंटे पकाऊँगी। ढक्कन खोल के पकाऊँगी ताकि जो भी इसके अंदर की विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, बादाम के, 4 मगज़ के, तिल के, खजूर के, मूंगफली के, वो सब इसमें अच्छी तरह पक जाए। साथ ही चंद कतरे मैं केवड़ा एसेंस डालूँगी। अगर आपके पास केवड़ा वाटर है तो 2-3 टेबल स्पून आप डाल दीजिएगा। मैंने चीनी ली है, ये सालन की डोई मेरे पास है, ये डोई वाला चम्मच जो है ना, तो सालन के 3 चम्मच मैंने इसके अंदर डाली है चीनी। अच्छा, दूध देखें पहले ऊपर तक था, पक पक के थोड़ा कम हो गया, और खजूरें भी नरम हो गई, मूंगफली भी इसके अंदर नरम हो चुकी है, तिल और 4 मगज़ भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं, ठीक है। अब मैंने इसको उतार लेना है। अब मैंने करना है इसको ग्राइंड। अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट्स खा लेते हैं, पसंद करते हैं, तब तो आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जो छोटे बच्चे भी होते हैं, या ऐसे बुज़ुर्ग होते हैं कि जिनके दांत में ड्राई फ्रूट्स फंस जाते हैं, तो उनके लिए हम इसको ग्राइंड करेंगे, ठीक है। अच्छा, डायबिटीज़ वाले ये ड्रिंक बिल्कुल ना लें। इसके साथ साथ कोलेस्ट्रॉल वाले भी ना लें, जब तक कि उनके डॉक्टर से उनकी कंसल्टेशन ना हो जाए, मशवरा ना हो जाए, तो ये ना लें। अच्छा, ग्राइंडर को रोक रोक के चलाऊंगी मैं, क्योंकि ये ड्रिंक अभी गर्म बहुत है। जब भी कभी गर्म चीज़ हम पीसते हैं ना, तो वो छल के बाहर आती है और सब गंदा कर देती है, तो उसको थोड़ा थोड़ा रोक रोक के चलाएं। अच्छा, ये जग जिसमें मैंने दूध लिया था ना, उसको मैंने धोने नहीं रखा था, इसलिए कि हमने ज़्यादा बर्तन क्या गंदे करने। इसी जग में मैंने इसको निकाल लिया, और जिस तरह कश्मीरी चाय सर्व करते हैं ना हम, हिलाकर, उस तरह से हिलाकर हम इसको सर्व करेंगे। कभी भी स्टील के चम्मच से मत हिलाइएगा, वरना जग टूट जाएगा। और हमारी बेहतरीन सी ड्राई फ्रूट शेक तैयार है, जो बहुत ज़बरदस्त है बच्चों की खून की कमी के लिए। चले बताती हूँ, पहले ज़रा मुन्ने मियाँ ट्राई कर लें। पियो, कैसा है? मज़े का है ना? है ना? मज़े का है ना? गरम अच्छा है ना? पी लो फ़ौरन, फटाफट पी जाओ। हाँ जी, अब मेरी बारी है इसको टेस्ट करने की। ओए होए, मज़ेदार, बहुत मज़ेदार। विंटर वेकेशन हुई हुई है, बैग्स फैले हुए हैं, पढ़ाई भी चल रही है, समझ में नहीं आ रहा है छुट्टियां देते क्यों। एनीवेज,
बच्चों की सेहत बनाइए, बच्चों की सेहत बनाइए, बच्चों को ये पिलाइए और टेस्ट के साथ साथ हेल्थ भी पाइए। ये ड्रिंक हमारी बहुत अच्छी है क्योंकि खजूर जो है वो खून बनाने के लिए बहुत अच्छा होता है। सफ़ेद तिल, चार मगज़, ये दोनों चीज़ें जो हैं बच्चों के पेशाब जो बच्चे बिस्तर में कर देते हैं उसको कंट्रोल करती हैं। फॉस्फोप्रोटीन होता है, ज़हानत तेज़ करती हैं और सारे ड्राई फ्रूट्स की खूबियाँ इसमें हैं। तो अगर आप इसके अंदर काजू, अखरोट, पिस्ते, बादाम वो ऐड करना चाहें तो थोड़े थोड़े वो भी ऐड कर लीजिए। नहीं ऐड करना चाहें, अफोर्ड नहीं कर सकें तो कोई मसला नहीं है। बच्चों को कीनू ज़रूर खिलाइए, विटामिन सी होता है, खांसी से बचाता है।